एम मोटर में आपका स्वागत है। आज एम मोटर में हमने इनोवा अपग्रेड किया है टाइप 1 से टाइप 4। जो टाइप 1 से टाइप 4 बनाया हुआ है, इसमें पूरा आगे का बोनट, फेंडर, ग्रिल, ये सब चीज़ चेंज करना पड़ता है टाइप 4 में। और प्लस मिरर आप टाइप 4 के डाले हुए हैं। प्लस इसमें ये लोअर गार्निश इंस्टॉल किया है, फ्लोर वाइजर लगाया हुआ है। बाकी पूरी गाड़ी पेंट नहीं किया है, कस्टमर का रिक्वायरमेंट नहीं था पूरी गाड़ी पेंट करने का। इसके लिए खाली आगे का शो हम लोग ने पेंट किया हुआ है।